मध्य प्रदेश और राजस्थान में बीते एक महीने में अब तक 18 बच्चों की मौत हो चुकी है। इनमें से 16 मौतें मध्य प्रदेश और 2 राजस्थान में हुई हैं। इन मौतों की वजह कफ सिरप को माना जा रहा है। कफ सिरप यानी वो सिरप जो खांसी आने पर पिलाया जाता है। मध्य प्रदेश में जिन बच्चों की मौत हुई उनमें से कईयों को कोल्ड्रिफ कफ सिरप दिया गया था। सिरप पीने के बाद बच्चों की किडनी फेल हुई और उनकी मौत हो गई। जिला प्रशासन ने सिरप पर बैन लगा दिया है और जांच शुरू हुई। 3 अक्टूबर 2025 को ऐसे ही एक जांच के नतीजे सामने आए। ये जांच तमिलनाडु के फूड सेफ्टी एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने की थी। डिपार्टमेंट ने कोल्ड्रिफ के सैंपल सीधे से बनाने वाली कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के मैन्युफैक्चरिंग प्लांट से लिए थे। ये प्लांट तमिलनाडु के कांचीपुरम जिले में है। सैंपल की जांच रिपोर्ट से पता चला कि कोल्ड्रिफ कफ सिरप में डायएथिलीन ग्लाइकॉल यानी कि DEG मौजूद है। इसकी मात्रा 48.6% थी, जिससे शरीर को बहुत गंभीर नुकसान पहुंच सकता है। बच्चों की किडनी फेल हो सकती है, मौत भी हो सकती है। रिपोर्ट आने के बाद कई राज्यों ने कोल्ड्रिफ कफ सिरप पर बैन लगा दिया, जैसे मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान। साथ ही केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के डायरेक्टर जनरल ऑफ हेल्थ सर्विसेज यानी कि DGHS ने सभी राज्यों और यूनियन टेरिटरीज के लिए सलाह जारी की। सलाह ये कि 5 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप यानी खांसी का सिरप देते समय सावधानी बरतें और 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप ना दें। वैसे ऐसा कई डॉक्टर्स भी मानते हैं कि आम खांसी जुकाम से बच्चों को कोई गंभीर दिक्कत नहीं होती है, इसलिए उन्हें कफ सिरप देने की ज़रूरत नहीं है। कई बच्चे खुद से ही ठीक हो जाते हैं, इसलिए कफ सिरप देना अवॉइड करना चाहिए। हमने KVR हॉस्पिटल उत्तराखंड में डिपार्टमेंट ऑफ नियोनेटोलॉजी एंड पीडियाट्रिक्स के हेड डॉक्टर कुशल अग्रवाल से पूछा कि अगर बच्चों को खांसी है तो किन घरेलू उपायों से उसे आराम पहुंच सकता है। ये भी जाना कि कफ सिरप कैसे बनता है, ये जहर क्यों बन जाता है और इसमें DEG की मिलावट क्यों की जाती है। डॉक्टर कुशल बताते हैं कि कफ सिरप बनाने के लिए सबसे पहले उसका फॉर्मूला तय किया जाता है, यानी कौन सी खांसी की दवा कितनी मात्रा में डाली जाएगी। साथ ही सिरप का एक मीठा बेस भी तैयार किया जाता है ताकि वो पीने में कड़वा ना लगे। इस मीठे सिरप बेस पे पानी, चीनी, फ्लेवरिंग एजेंट और रंग मिलाए जाते हैं। ग्लिसरीन, प्रोपाइलीन ग्लाइकॉल या सॉर्बिटॉल जैसी चीज़ें भी डाली जाती हैं। ये उस दवा के एक्टिव इंग्रेडिएंट को घुलने में मदद करती हैं। ये सिरप को गाढ़ापन और मिठास देती हैं। उसमें नमी भी बनाए रखती हैं। ये टॉक्सिक नहीं होती हैं, यानी इनसे शरीर को नुकसान नहीं पहुंचता। अब अगर प्रोपाइलीन ग्लाइकॉल या ग्लिसरीन फार्मास्यूटिकल ग्रेड के बजाय इंडस्ट्रियल ग्रेड का है तो उसमें डायएथिलीन ग्लाइकॉल या एथिलीन ग्लाइकॉल की मिलावट हो सकती है। ये सस्ते होते हैं और इंसानों के इस्तेमाल के लिए सेफ नहीं है। कभी कभी दवा का कच्चा माल सप्लाई करने वाले सस्ती क्वालिटी का माल बेच देते हैं। वो इंडस्ट्रियल ग्रेड सॉल्वेंट्स जैसे प्रोपाइलीन ग्लाइकॉल या ग्लिसरीन पर फार्मास्यूटिकल ग्रेड का लेबल लगाकर बेच देते हैं। इससे भी कफ सिरप में मिलावट हो सकती है। डायएथिलीन ग्लाइकॉल या एथिलीन ग्लाइकॉल बहुत टॉक्सिक होते हैं। इनकी थोड़ी मात्रा भी शरीर को काफ़ी नुकसान पहुंचाती है। ये दिखने और स्वाद में ग्लिसरीन जैसे होते हैं, यानी इनका भी ना तो कोई रंग होता है ना ही कोई गंध। ये स्वाद में हल्के मीठे होते हैं। अब अगर दवा कंपनी सही से टेस्ट ना करे तो ये DEG मिली ग्लिसरीन कफ सिरप में पहुंच जाती है, वहां से होते हुए इंसानों के शरीर में, जबकि इनकी ज़रूरत हमारे शरीर को नहीं बल्कि इंडस्ट्री को है। डायएथिलीन ग्लाइकॉल या एथिलीन ग्लाइकॉल असल में इंडस्ट्रियल केमिकल्स हैं। कारों के कूलेंट, ब्रेक फ्लूइड, पेंट, प्लास्टिक और कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में इनका इस्तेमाल होता है। ये खाने या फिर दवा में डालने के लिए नहीं बने हैं। अगर ये शरीर में पहुंच जाएं तो किडनी को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देते हैं, जिससे किडनी फेल हो सकती है। छोटे बच्चों में इसकी जरा सी मात्रा भी बहुत खतरनाक है। अगर कोई बच्चा ऐसा मिलावटी कफ सिरप पिए तो उसे उल्टी आना शुरू हो सकती है, कमजोरी लगती है, चक्कर आते हैं, सांसें तेज हो जाती हैं, बेहोशी हो सकती है, बच्चे का जो पेशाब है वो रुक सकता है। ये सारे लक्षण इशारा हैं कि किडनी फेल हो रही है। कई बार बच्चा कोमा में भी जा सकता है, उसकी मौत भी हो सकती है। अभी जो हमने आपको लक्षण बताए उनमें से कई मध्य प्रदेश में जान गंवाने वाले बच्चों में देखे गए थे। इसलिए कोशिश करें कि छोटे बच्चों को कफ सिरप ना दें। पहल उन्हें घरेलू उपायों से ठीक करने की कोशिश करें। डॉक्टर कुशल आगे बताते हैं कि अगर बच्चे को किसी एलर्जी की वजह से खांसी हो रही है तो डॉक्टर के कहने पर उसे नेबुलाइजर दिया जा सकता है। नेबुलाइजर एक मशीन है जो दवा को महीन धुंध में बदलकर सांस के जरिए फेफड़ों तक पहुंचाती है। 6 महीने से ऊपर के बच्चों को एंटीहिस्टामिन दवाएं भी दी जा सकती हैं, लेकिन सिर्फ डॉक्टर की सलाह पर ही। एंटीहिस्टामिन एलर्जी के लक्षणों को कम करने वाली दवाइयां होती हैं। इसके अलावा बच्चे को खूब पानी पिलाइए, उसे आराम करने दीजिए।
बच्चे की नाक में नमक वाला गुनगुना पानी भी धीरे धीरे डाला जा सकता है। ये नाक और बलगम को साफ करने में मदद करता है। इससे खांसी या जुकाम में बच्चों के लिए सांस लेना आसान हो जाता है। साथ ही जिस कमरे में बच्चा रहता है वहाँ की नमी बनाए रखने के लिए एयर ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल किया जा सकता है। कमरे की हवा साफ रखने के लिए एयर प्योरीफायर भी लगा सकते हैं। अगर फिर भी बच्चे को आराम ना मिले तो उसे डॉक्टर के पास लेकर जाएं।